हम गयनी 98 में हरियाणा देखनी, हमार केहू रिश्तेदार बा तो टीवी पर देखनी जे ऐसे ऐसे महिला लोग केरला के विकास कैले बा। तो हम सोचनी दिमाग में अपने जो हम कहे नहीं कर ले, तो वजह से आके हम सेमरा बैंक में सब महिला लोग के बटोर के एगो खाता खोलनी, वो खाता के चलौनी, वैसे लोन लेनी, ट्रैक्टर किनी, जे हम दूसरा खेत में मजदूरी करता नहीं था अपन मजदूरी करे खातिर ऐसे करके सब लोग के सिखा के सब लोग के खेती बाड़ी करके संगे रह के आज तक अभी संगे बानी रखले बानी, अभी चलाओ तनी। एक बाद हम बूढ़ा हो गनी, हमारे लड़का लोग चलाओता, लेकिन खेती बाड़ी अभी तक हम वही तरीका से करता, उपजाओ तनी, सब लोग के सिखाओ तनी, वो लोग उपजाओता। अन्य महिलाओं को क्या कहेंगे, क्या प्रेरणा देंगी आप, जो महिला है जो अपने आप को कमजोर समझती है? वो ये तरीका के हम प्रेरणा देव जे वो अपना के आप हो जाओ, जे अपने से अपने वो विकास कर ले। हाँ, यही बात सिखाए। गरीबी कितना आड़े आया आपके? बहुत गरीबी, बहुत गरीबी रहे हमारा साथे, बहुत लोग गरीब रहे, बहुत लोग अपने के प्रेरणा लेके आगे बढ़ता। का हो जे सब लोग कह दी रउआ ई कह दे, हम ना कह दी, हमरो लोग तो उहे बल बा, हमरो लोग तो उहे खून बा, तो काहे रउआ जौन कार कर ले तो हम ना कर ले। मर्द मेहरारू में कोनो अंतर नहीं है, महिला में पुरुष में कोनो अंतर नहीं है, यही बात बा। क्या नाम है आपका? जय बुन्ने।